बदला लेने में वो राहत नहीं जो माफ़ करने में राहत है। बोलने में वो राहत नहीं जो चुप रहने में राहत है। आप जहाँ मर्जी रहो, अपनी ज़ुबान काबू में कर लो और सब्र को अपनी ज़िंदगी का साथी बना लो। माफ़ करना अपनी तबीयत बना लो, बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में जाओगे।